ये है खांसी वाले सेठ जी की कहानी। एक थे सेठ जी, खांसी लग गई उन्हें, परंतु उन्हें आदत थी खट्टा दही, खट्टा लस्सी, खट्टी अचार और इसी प्रकार की दूसरी वस्तुएं खाने की। और जिस भी वैद्य जी के पास जाते वो कहता ये वस्तुएं खाना छोड़ दो, उसके बाद ही चिकित्सा हो सकती है। फिर अंत में एक वैद्य जी मिले। उन्होंने कहा, मैं चिकित्सा करता हूं, आप जो चाहे खाते रहिए। वैद्य जी ने दवाई दी। ये सेठ जी खट्टी वस्तुएं खाते रहे। कुछ दिन के पश्चात मिले तो वैद्य जी से बोले, वैद्य जी खांसी बड़ी तो नहीं परंतु कम भी नहीं हुई। फिर उस वैद्य जी ने कहा, आप मेरी दवाई खाते रहिए, खट्टी चीजें भी खाते रहिए, इसमें आपको 3 लाभ होंगे। सेठ जी ने पूछा, कौन कौन से? फिर वैद्य जी कहने लगे, पहले यह कि घर में चोरी नहीं होगी, दूसरा यह है कि कुत्ता कभी नहीं काटेगा, तीसरा यह है कि बुढ़ापे कभी नहीं आएगा। खांसी वाले सेठ जी ने पूछा, कैसे? वैद्य जी ने उत्तर दिया, खांसी हो और खट्टी वस्तुएं खाते रहिए तो खांसी कभी अच्छी नहीं होगी। दिन में खांसोगे और रात में भी, तब चोर कैसे आएगा? और खांस खांस कर हो जाओगे दुर्बल, लाठी के बगैर उठा नहीं जाएगा, चला भी नहीं जाएगा। हर समय हाथ में लाठी रहेगी तो कुत्ता कैसे काटेगा? और दुर्बलता के बगैर मर जाओगे यौवन में ही, तब बुढ़ापा कैसे आएगा? सेठ जी को तो बात समझ में आ गई, परंतु प्राय हमें समझ नहीं आती। इस चटोरी जीभ के लिए हम पता नहीं क्या क्या करते हैं, किस प्रकार नाश करते हैं और सबसे बढ़कर मानवता खो बैठते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि खाना पीना बंद करके लगातार व्रत रखना आरंभ कर दे। वैसे कभी कभी व्रत रखे तो अच्छा है, इससे स्वास्थ्य ठीक रहता है और मन भी। वैसे संयमित खाने और ऋतु अनुकूल के अनुसार खाने और शारीरिक माफिक के अनुसार खाने से स्वास्थ्य ठीक रहता है। आयुर्वेद तो कहता है, भूख से आधा खाओ, पेट का 1/4 भाग पानी के लिए और 1/4 भाग हवा के लिए खाली रखो। दोस्तों, बड़ी छोटी सी कमाल की कहानी है। आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। देखते रहिए मेरे साथ नई कहानी, नए विचार। तब तक के लिए स्टोरी क्लब में आपका फिर से स्वागत रहेगा।